दोस्तों काम करते करते मेरा शाम हो गया और मैंने टाइमिंग चेन और गरारी सभी मैंने इसमें फिट कर दिया। और फाइनली मैंने टाइमिंग मैंने टॉप में रख के मैंने मिला दिया। आप लोग देख पा रहे हैं ये डॉट है और मार्किंग में भी एक डॉट है और उसमें मिला दिया। और मेरा टाइमिंग मैंने इसमें रखा हूँ और अभी गाड़ी फाइनली रेडी हो रहा है। अभी और आधा घंटा का बाद गाड़ी पूरा फाइनली रेडी हो जाएगा। और इसका साउंड क्वालिटी बहुत ज़्यादा आ रहा था और नीचे का गरारी पूरा खा चुका था। मैंने सभी ऑयल पम्प से मैंने बाहर निकाल दिया और निकाल के अच्छा तरीक़ा से मैंने टाइट फिट कर दिया और अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी जस्ट अभी सभी नाट वगैरह जितना खोला है अभी फाइनली में फिट करना है। आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में। दोस्तों मैंने फाइनली टाइमिंग का काम मैंने सारा कर दिया और अभी फाइनली गाड़ी रेडी हो चुका है और गाड़ी फाइनली मैंने स्टार्ट कर दिया। ये पैशन प्रो है और ये हीरो होंडा का है। अभी टाइमिंग का साउंड पहले जो झरझर करके आ रहा था अभी बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। अभी थोड़ा जस्ट है, लाइट है, वो मोबाइल उठने के बाद वो ख़त्म हो जाएगा। अभी बिल्कुल गाड़ी अभी चला सकता है। अभी ये साउंड पूरा गायब हो चुका है और कोई भी साउंड इसमें नहीं है। अभी अच्छा हो गया गाड़ी। और आप लोगों का पास भी ऐसा गाड़ी प्रॉब्लम है कि तो आप लोग मेरा वीडियो देख के मेरा शॉप में ला सकता है। और अभी फाइनली सभी काम मैंने अच्छा से मैंने कर दिया और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। मैं जितना सारा नाट बोल्ट जितना खोला था टाइमिंग का मैंने टाइमिंग भी मैंने अच्छा से मिला दिया और एक ही किक में गाड़ी स्टार्ट हो गया है और कोई प्रॉब्लम नहीं है गाड़ी में। अभी गाड़ी अच्छा से अभी चला सकता है, कोई इशू नहीं है गाड़ी में, कोई इशू नहीं है गाड़ी में। गाड़ी अभी कस्टमर अभी खुद ही चला सकता है और कोई दिक्कत नहीं है। एक ही सेल्फ में एक ही किक में गाड़ी स्टार्ट हो पा रहा है। और आप लोग मेरा वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मैं एक बाइक मैकेनिक हूँ। अभी जितना काम बचा हुआ काम है, सीट कवर साइड पैनल जितना बचा हुआ है सभी अभी टाइट फिटिंग करने वाला हूँ। आप लोग जुड़ा रहिए। दोस्तों मेरा शॉप में एक हीरो कंपनी का एक पैशन प्रो एक बाइक आया हुआ था और उसका बहुत ज़्यादा टाइमिंग का आवाज़ आ रहा था और मैंने टाइमिंग सेट मैंने पूरा बदल दिया और अभी गाड़ी कुछ भी साउंड नहीं है और अभी गाड़ी अच्छा से चल पा रहा है और अभी गाड़ी कस्टमर लेके जा रहा है। और अभी आप लोग मेरा वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और मैं एक बाइक मैकेनिक हूँ और मेरा यूट्यूब चैनल है B2 बाइक सर्विस सेंटर बोल के और फेसबुक में भी आप लोग को बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा देखने के लिए। और ये पैशन प्रो बाइक आया हुआ था और सभी काम मैंने अच्छा से सभी काम मैंने कर दिया। कोई प्रॉब्लम नहीं है गाड़ी में और गाड़ी अभी एक ही सेल्फ में एक ही किक में गाड़ी स्टार्ट हो पा रहा है। और जिस भाई लोगों का पास बहन लोगों का पास ऐसा गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रहा है, ख़राब होके है, आप लोग मेरा वीडियो देख के मेरा शॉप में ला सकता है। और जो भी मैं काम करता हूँ सभी मैं जेन्युइनी का साथी में काम करता हूँ। आप लोग जुड़ा रहिए मेरा वीडियो में और मेरे को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग मेरा वीडियो को सपोर्ट कीजिए, फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू।